हेलो दोस्तों। आज हम बात करेंगे एक ऐसे मसाले के बारे में जो हर किसी के किचन में मिलता है, काली मिर्च। यह मसाला न केवल हमारे खाने का स्वाद बढ़ाता है, बल्कि इसके कई स्वास्थ्य लाभ भी हैं। इसकी तीखी खुशबू और दमदार स्वाद ने दुनिया भर के लोगों को अपना दीवाना बनाया है। यह तो सेहत के खजाने से भरा हुआ है। काली मिर्च का प्राचीन काल से आयुर्वेदिक और यूनानी औषधि के रूप में इस्तेमाल होता आया है। इसके अनगिनत फायदे हैं। आयुर्वेद में काली मिर्च को उसके गर्म और पाचन क्रिया को बेहतर बनाने वाले गुणों के लिए सम्मानित किया जाता है। आज हम इसके कुछ फायदे, इसके उपयोग करने के तरीके और कुछ सावधानियों के बारे में बात करेंगे, ताकि हम मॉडर्न केमिकल वाली दवाइयों से बचकर घरेलू नुस्खों को अपनाकर खुद को स्वस्थ रख सकें। काली मिर्च में पिपेरिन नामक प्राथमिक बायोएक्टिव यौगिक होता है। पिपेरिन ही काली मिर्च को उसकी खास तीखापन गर्माहट के साथ कई औषधीय गुण देता है। लेकिन यह शक्तिशाली यौगिक सिर्फ स्वाद बढ़ाने वाला पदार्थ नहीं है, यह काली मिर्च के स्वास्थ्य लाभों को खोलने की कुंजी है। पिपेरिन एक प्राकृतिक बायो एनहांसर के रूप में कार्य करता है, जो विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट जैसे आवश्यक पोषक तत्वों के एब्जॉर्प्शन को बेहतर बनाता है। पिपेरिन को एक दोस्ताना मार्गदर्शक मानो। इसमें एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जो हमें कई बीमारियों से बचाते हैं। यह हमारे इम्यून सिस्टम को भी स्ट्रांग बनाता है और हमें हेल्दी रखता है, जो आपके शरीर को आपके द्वारा खाए जाने वाले भोजन की पूरी क्षमता को अनलॉक करने में मदद करता है। लेकिन पिपेरिन की प्रतिभा यहीं खत्म नहीं होती। अध्ययनों से पता चलता है कि पिपेरिन मस्तिष्क के कार्य को भी बढ़ा सकता है, मानसिक स्वास्थ्य में सुधार होता है और यह न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स को कम करने में मदद कर सकती है। यह याददाश्त बढ़ाने, ध्यान केंद्रित करने और टेंशन को कम करने में मदद करती है। इसके अलावा यह मूड को बेहतर बनाने और डिप्रेशन के लक्षणों को कम करने में भी सहायक हो सकती है। तो अगली बार जब आप अपने खाने में एक चुटकी काली मिर्च मिलाएं, तो याद रखें कि आप न केवल अपनी स्वाद को बढ़ा रहे हैं, बल्कि अपने दिमाग को भी पोषण दे रहे हैं। इसके छोटे आकार को देखकर धोखा न खाइए। काली मिर्च आवश्यक विटामिन और खनिजों से भरपूर होती है। यह साधारण सा मसाला विटामिन के का एक अच्छा स्रोत है, जो हड्डियों के स्वास्थ्य और रक्त के थक्के जमने के लिए महत्वपूर्ण है। इसमें मैंगनीज भी होता है, जो चयापचय और एंटीऑक्सीडेंट सुरक्षा के लिए एक आवश्यक खनिज है। आयरन काली मिर्च में पाया जाने वाला एक और महत्वपूर्ण खनिज पदार्थ है, जो लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण और पूरे शरीर में ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करता है। यह सुनिश्चित करता है कि हमारी कोशिकाएं बेहतर ढंग से कार्य करें। काली मिर्च में आहार फाइबर भी होता है, जो पाचन स्वास्थ्य और नियमितता को बढ़ावा देता है। अपने भोजन में एक चुटकी काली मिर्च मिलाना आपकी थाली में थोड़ा सा पोषण सोना छिड़कने जैसा है। काली मिर्च के औषधीय गुण पाचन शक्ति और चयापचय बूस्टर भी है। सदियों से काली मिर्च अपने पाचन लाभों के लिए प्रसिद्ध रही है, और एक अच्छे कारण के लिए। काली मिर्च पाचक रसों, हाइड्रोक्लोरिक एसिड को उत्तेजित करती है, भोजन के पाचन में सहायता करती है और कुशल पोषक तत्वों के अवशोषण को बढ़ावा देती है। यह पाचन बूस्ट, सूजन, गैस और अपच को दूर करने में मदद कर सकता है, जिससे आप भोजन के बाद हल्का और आरामदायक महसूस करते हैं। लेकिन फायदे यहीं खत्म नहीं होते। काली मिर्च आपके मेटाबॉलिज्म को भी तेज कर सकती है, जिससे आपके शरीर को कैलोरी बर्न करने में मदद मिलती है, जो फैट सेल्स के ब्रेकडाउन को बढ़ाकर वजन घटाने में मदद करता है। तो अपने भोजन में एक चुटकी काली मिर्च मिलाने से न केवल स्वाद बढ़ सकता है, बल्कि स्वस्थ वजन प्रबंधन योजना को भी बढ़ावा मिल सकता है। काली मिर्च के औषधीय गुण सूजन और ऑक्सीडेटिव तनाव से बचाता है। आज की भागदौड़ भरी जिंदगी में हमारे शरीर पर लगातार पर्यावरणीय विषाक्त पदार्थों और आंतरिक तनावों का हमला होता रहता है, जिससे सूजन और कोशिका क्षति हो सकती है। लेकिन यहाँ काली मिर्च बचाव के लिए आती है। काली मिर्च के शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट गुण हानिकारक फ्री रेडिकल से लड़ने में मदद करते हैं, हमारी कोशिकाओं को नुकसान से बचाते हैं और सूजन को कम करते हैं। यह शक्तिशाली एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण गठिया जैसी स्थितियों वाले व्यक्तियों के लिए फायदेमंद हो सकती है, दर्द और जकड़न को कम करती है। काली मिर्च एक सच्चा योद्धा है, जो हमारे शरीर को अंदर से स्वस्थ और लचीला बनाए रखने के में मदद करता है। काली मिर्च के औषधीय गुण संपूर्ण स्वास्थ्य लाभप्रद है। इस कहावत का एक सच्चा प्रमाण है, अच्छी चीजें छोटे पैकेज में आती हैं। अपने पाक उपयोगों के अलावा
काली मिर्च स्वास्थ्य लाभ की अधिकता प्रदान करती है। खांसी और कंजेशन को दूर करने की इसकी क्षमता इसे सांस संबंधी बीमारियों के लिए एक प्राकृतिक औषधि बनाती है। यह सर्दी खांसी में राहत देने के लिए भी जानी जाती है। आयुर्वेद के हिसाब से काली मिर्च शरीर में वात और कफ को भी कंट्रोल करती है। दोस्तों, इतने सारे फायदे सुनते सुनते थक जाएंगे, तो चलिए कुछ सावधानियां हैं जिसे जरूर जानना चाहिए। कोशिश करें ताजी घर में पीसी हुई काली मिर्च का इस्तेमाल करें। काली मिर्च का इस्तेमाल नियमित मात्रा में करें, क्योंकि यह गर्म प्रकृति की होती है और पित्त और गैस बना सकती है। अगर किसी को पेट में ब्लोटिंग, गैस, अल्सर की शिकायत हो या कोई खून को पतला करने वाली दवाई ले रहा हो, तो काली मिर्च के इस्तेमाल से बचें। दोस्तों, अपने आहार में काली मिर्च को शामिल कर इन कई स्वास्थ्य लाभों का फायदा जरूर उठाएं। और हाँ, इस तरह की जागरूकता वाली वीडियो और देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।